राखी राम रुख धर्म व्रत पराधीन मोहि जानी। सबके समस्त सर्वहित करहु प्रेम पहचानी। सियावर रामचंद्र की जय। अत्यवन मुझे पराधीन जानकर मुझसे न पूछकर श्री रामचंद्र जी के रूप रुचि धर्म और सत्य के व्रत को रखते हुए जो सबके समस्त और सबके लिए हितकारी हो, आप सबका प्रेम पहचान कर वही कीजिए। भरत बचन सुनि देखि सुभाओ, सहित समाज सराहत राव। सुभग अगम मृदु मंजु कठोरे, अरथु अमित यति आखर थोरी। भरत जी के वचन सुनकर और उनका स्वभाव देखकर समाज सहित राजा जन उनकी सराहना करने लगे। भरत जी के वचन सुगम अगम सुंदर कोमल कठोर, उसमें अक्षर थोड़े हैं परंतु अर्थ अत्यंत अपार भरा हुआ है। जो मुख मुकुरु निज पानी, गौ न जाय असयत भूत पानी। भूप भरत मुनि सहित समाजो, गे जहाँ विबुध कुमुद दीजे राजु। जैसे मुख का प्रतिबिंब दर्पण में दिखता है और दर्पण अपने हाथ में है, फिर भी वह मुख का प्रतिबिंब पकड़ा नहीं जाता, इसी प्रकार भरत जी की यह अद्भुत वाणी भी पकड़ में नहीं आती। शब्दों से उनका आयस मुझसे नहीं जाता, किसी से कुछ उत्तर देते नहीं बना। तब राजा जनक जी, भरत जी और मुनि वशिष्ठ जी समाज के साथ वहां गए जहाँ देवता रूपी कुमुदों के खिलाने वाले सुख देने वाले चंद्रमा श्री रामचंद्र जी थे। सुने सुधे सोच बेकल सब लोगा, मनहु मीन गण नव जल जोगा। देव प्रथम कुल गुरु गति देखी, निरखी विदेह स्नेह विशेषी। यह समाचार सुनकर सब लोग सोच से व्याकुल हो गए, जैसे नए पाली वर्षा की जल के संयोग से मछली व्याकुल होती है। देवताओं ने पहले गुरु वशिष्ठ जी की प्रेम विवल दशा देखी, फिर विदेह जी के विशेष स्नेह को देखा। राम भगति मय भरतु निहारे, सुर स्वारथि हरई हार। सब को राम प्रेम मय पेखा, भय अलख सोच सब लेखा। और तब श्री राम भक्ति से ओत प्रोत भरत जी को देखा। इन सब को देखकर स्वार्थी देवता घबराकर हृदय में हार मान गए, निराश हो गए। उन्होंने सब किसी को श्री राम प्रेम में सरो जो रचो प्रपंच पंच मिली, नाहित भयउ अकाजु सियावर रामचंद्र की जय। देवराजिन सोच से भर कर कहने लगे कि श्री रामचंद्र जी तो स्नेह और संकोच की बस में, इसलिए सब लोग मिलकर कुछ प्रपंच माया रचो, नहीं तो काम बिगड़ा ही समझो। सुर सुर मेरे सारद सराही, देवी देव शरणागत पार। फेरी भरत मति करी निज माया, पालो विविधि कुल करी छल छाया। देवताओं ने सरस्वती का स्मरण कर उनकी सराहना स्तुति की और कहा, हे देवी, देवता आपकी शरणागत है, उनकी रक्षा कीजिए। अपनी माया रचकर भरत जी की बुद्धि को फेर दीजिए और छल की छाया कर देवताओं के कुल का पालन रक्षा कीजिए। विबुध विनय सुनि देवी सयानी, बोली सुर स्वारथ जड़ जानी। मोसन काहु भरत मति फेरू, लोचन साहस मोजन सुमेरु। इतना बढ़िया लगा था। देवताओं की विनती सुनकर और देवताओं को स्वार्थ के वश होने से मूर्ख जानकर कुबुद्धि सरस्वती जी बोली, मुझसे कह रहे हो कि भरत जी की मति पलट दो। हजार नेत्रों से भी तुमको सुमेर नहीं सूझ पड़ता। विविधि हरि हरि माया बड़ी भारी, सोन भरत मति सकई निहारी। सोमति मोहि कहत खुरु भोरी, चांदनी कर की चंद्र करे चोरी। ब्रह्मा विष्णु और महेश की माया बड़ी प्रबल है,
किंतु वो अभी भरत जी की बुद्धि की ओर ताक नहीं सकती। उस बुद्धि को तुम मुझसे कह रहे हो कि भोली कर दो, भुलावे में डाल दो। अरे चांदनी, कहीं प्रपंच किरणे वाले सूर्य को चुरा सकती है। भरत हृदय सिय राम निवासो, तह कीर्तिमर तह तरनि प्रकाशो। अस कही सारद गई विधि लोका, विबुध विकलनि से मानव को का। भरत जी के हृदय में श्री सीताराम जी का निवास है। जहाँ सूर्य का प्रकाश है वहाँ कहीं अंधेरा रह सकता है। ऐसा कहकर सरस्वती जी ब्रह्मलोक को चली गई। देवता ऐसे व्याकुल हुए जैसे रात्रि में चकवा व्याकुल होता है। सुर स्वारथी मलिन मन की निकुमंत्र कुठाटू, रचि प्रपंच माया प्रबल भय ब्रह्मारती उचाटु। सियावर रामचंद्र की जय। मलिन मन वाले स्वार्थी देवताओं ने बुरी सलाह करके बुरा ठाट यंत्र रचा, प्रबल माया जाल रचकर भय भ्रम अप्रीति और उच्चाटन फैला दिया। करि कुचाली सोचत सुर राजू, भरत हाथ सब काजू अकाजू। गए जनक रघुनाथ समीपा, सन माने सब रवि कुल दीपा। कुचाल करके देवराज इंद्र सोचने लगे कि काम का भी बनाना बिगाड़ना सब भरत जी के हाथ है। इधर राजा जनक जी मुनि वशिष्ठ आदि के साथ श्री गुरु जी के पास गए। सूर्य कुल के दीपक श्री रामचंद्र जी ने सबका सम्मान किया। समय समाज धर्मय विरोधा, बोले तब रघुवंश पुरोधा। जनक भरत संवाद सुनाए, भरत कहावत कही सुहाय। तब रघुकुल के पुरोहित वशिष्ठ जी समय समाज और धर्म के अविरोधी अर्थात अनुकूल वचन बोले। उन्होंने पहले जनक जी और भरत जी का संवाद सुनाया, फिर भरत जी कहीं हुई सुंदर बातें कह सुनाई। तात राम जस आय सुदेव, सो सब करे मोर मतएव। सुनि रघुनाथ जोरी जुग पानी, बोले सत्य सरल मृदु बानी। फिर बोले, हे तात राम, मेरा मत तो यह है कि तुम जैसी आज्ञा दो वैसे ही सब करें। यह सुनकर दोनों हाथ जोड़कर श्री रघुनाथ जी सत्य सरल और कोमल बाणी बोले। विद्यमान आपनु मिथिलेशु, मोर कहब सब भांति भदेशु। राउर राय रजाय सुहोई, राउर शपथ कसी सही सिर सोई। आपकी और मिथिलेश्वरी जनक जी की विद्वान रहते, मेरा कुछ कहना सब प्रकार से भद्दा अनुचित है। आपकी और महाराज की जो आज्ञा होगी, मैं आपकी शपथ करके कहता हूँ, वह सत्य सबको शिरोधार्य होगा। राम शपथ मुनि सुनी, जनक सकुचे सभा समेत। सकल बिलोकत भरत मुख बनाई, न उतरहु देत सियावर रामचंद्र की जय।